हेलो, अन्नपूर्णा किचन में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं कोल्ड सैंडविचेस। बहुत जल्दी बन जाते हैं, इसके लिए ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पे लिया है कैबेज और गाजर। आपको चाहिए तो आप कोई भी वेजिटेबल्स इसमें यूज़ कर सकते हो, जैसे स्वीट कॉर्न है या तो फिर कांदा है। फिर उसके अंदर मैंने नमक, मेयोनीज़ और केचप डाला है। उसके बाद में मैंने ब्रेड ले लिए हैं। ब्रेड के जो साइड्स थे उसको कट कर लिया है। उसके बाद इसको अच्छे से इवनली स्प्रेड कर लेंगे और दूसरा जो ब्रेड है उसको ऊपर से कवर करके इसको कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसको अच्छे से सर्व करेंगे। बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत टेस्टी भी लगता है। ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताना कैसा लगा आपको। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी लिए। बाय बाय।